word problems for gravitations. Once we may revise all the formulas, first one, according to Kepler's third law, T square upon R cube is equal to K. K constant hai. Means in terms of, we say the time period required, the square of the time period required to make one revolution is directly proportional to the cube of the distance from the planet. Cube of the distance from the planet, that we have studied. Then gravitational force between two mass. Gravitational force between two mass. कोई दो मास है, एक पेन है और एक बॉटल है, तो इसके बीच का ग्रेविटेशन फोर्स कितना है? That is given as g m1 m2 upon d square. M1 stands for mass of one of the object. M2 stands for mass of the second object. D stands for the distance between them. And g stands for universal gravitational constant. This value is 6.67 into 10 raised to minus 11. Then in the earlier standard you studied kinetic equations of motion. In the earlier standards you studied kinetic equation of motion. Jo teen equation of motion the, v is equal to u plus at, s is equal to u2 plus half at square, v square is equal to u square plus 2s. Ek bar main isme revise kar do, agar aapko yaad dilao na ho to, u is equal to initial velocity, v is equal to final velocity, a stands for acceleration, p stands for time, and s stands for distance. S stands for distance. ठीक है. Also force was equal to mass into acceleration. आपने study किया. This was in terms of acceleration. पर हम जब gravity की बात करेंगे, gravity मतलब earth की gravity, which is directed towards the center of the earth. तो हमारा सारा acceleration जो है, वो center of the earth के ऊपर concentrated रहेगा. That will be what? That will be g. G is the acceleration. छोटा g. That will be the acceleration due to gravity. तो हमारे सारे equation a को replace करते हुए g हो जाएंगे. ये equations of motion था, गाड़ियां जा रही है, whatever it is going. ये जो है equations of gravitation, gravity होगी. Okay? तो हमारा सारा a की जगह पे acceleration की जगह पे g लग जाएगा. This will become v is equal to u plus gt, s is equal to ut plus half gt square, v square is equal to u square plus 2gs. और हमारा वजन, weight will be force directed towards the ground. वो जो force था mass into acceleration, that will become mass into acceleration due to gravity. Fine. तो ये आपको ध्यान में रखना है. दो चीज और ध्यान में रखना है. Acceleration आपने study किया था night में, तो आपने deacceleration भी study किया था, negative acceleration भी study किया था. मतलब आप कोई चीज हवा में फेंक रहे हो, तो it is being pulled back. तो जब पुल्ड बैक है तो वो ऊपर जाते जाते स्लो हो रही है, तो देयर इज अ नेगेटिव एक्सीलरेशन. तो ध्यान में रखो कि अगर कोई चीज ऊपर जा रही है तो जी का वैल्यू विल बी नेगेटिव, और वही चीज नीचे आ रही है तो स्पीड बढ़ रही है तो जी का वैल्यू विल बी पॉजिटिव. दीस थिंग्स यू हैव टू रिमेंबर. इफ यू आर थ्रोइंग अप तो उसकी एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी विल बी नेगेटिव. इफ समथिंग इज कमिंग डाउन उसकी एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी विल बी पॉजिटिव. ठीक है. अब हम ये एक सम लेते हैं. सम पेज नंबर 15 पे है. क्वेश्चन नंबर 2. अ स्टोन इज थ्रोन वर्टिकली अपवर्ड्स विद इनिशियल वेलोसिटी u, रीचेस अ हाइट h बिफोर कमिंग डाउन. शो दैट द टाइम टेकन फॉर दैट स्टोन टू गो अप इज द सेम टाइम टेकन टू कम डाउन. मतलब क्या है, कोई चीज अगर ऊपर जाने के लिए जितना, जो कोई चीज फेंकी गई उसको ऊपर जाने के लिए जितना टाइम लगता है उतना ही टाइम नीचे आने के लिए लगता है. दैट इज व्हाट वी हैव टू प्रूव. शो दैट द स्टोन, व्हाटएवर टाइम द स्टोन टुक टू गो अप टुक द सेम टाइम टू कम डाउन. ठीक है. वी डू द सॉल्यूशन हियर. फर्स्ट हम ट्राई करेंगे एट एसेंट व्हेन स्टोन इज thrown up. जब आपको स्टोन ऊपर थ्रो किया गया तो आपने ऐसे स्टोन को ऊपर थ्रो किया, मतलब ये आपने थ्रो करना वो इनिशियल वेलोसिटी थी. कुछ हाइट पे जाके स्टोन रुक गया.
तो हमारा जो वहां पे क्या दिया हुआ है, हमारा इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल इनिशियल वेलोसिटी u है जो बोला गया है, फाइनल वेलोसिटी v है जो जीरो है, ऊपर जाने के बाद वो कहीं वहीं जाके स्टोन रुक जाएगा, कहीं ना कहीं स्टोन जाके रुक जाएगा, और ये ऐसे थ्रो कर रहे हैं हम, ऐसे थ्रो कर रहे हैं, तो g हमारा विल बी नेगेटिव और हाइट हमारा h है, हाइट हमारा h है। तो वी टेक फर्स्ट, ओके, s और h, s और h, s इज अ डिस्प्लेसमेंट, h इज अ डिस्प्लेसमेंट, तो बाय थर्ड इक्वेशन, बाय थर्ड इक्वेशन मुझे थोड़ा सा इस तरफ लेना है, मैं स्क्वीज कर दूंगा इधर। बाय थर्ड इक्वेशन क्या था तुम्हारा, v स्क्वायर इज इक्वल टू u स्क्वायर प्लस 2as। ये जब हम स्टोन फेंक रहे हैं तो इनिशियल वेलोसिटी u है, फाइनल वेलोसिटी v, ऊपर जाके रुक रहा है, जीरो है, ओके, तो ये सॉरी 2gs इन टर्म्स ऑफ ग्रेविटी, ओके। अब ये जीरो है इज इक्वल टू यू स्क्वायर, जी नेगेटिव है तो ये नेगेटिव हो जाएगा, इसके लिए दिस विल बिकम माइनस 2gh, माइनस 2gh, ओके, देन यू विल बी 2gh, यू विल बी 2gh, फाइन। इसको हम वन लिख दिए, इसको हम वन लिख दिए। नाउ बाय बाय फर्स्ट इक्वेशन, बाय फर्स्ट इक्वेशन ऑफ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, v इज इक्वल टू यू प्लस जी टी, ओके, v क्या है, जीरो है, तो जीरो इज इक्वल टू यू, और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, पत्थर फेंका गया ऊपर तो माइनस जी टी। सो व्हाट वी हैव, जी टी इज इक्वल टू यू, वी हैव जी टी इज इक्वल टू यू, तो टी इज इक्वल टू यू अपॉन जी, टी इज इक्वल टू यू अपॉन जी, रिप्लेसिंग फ्रॉम वन, रिप्लेसिंग फ्रॉम वन, टी इज इक्वल टू स्क्वायर रूट, this was u square is equal to 2gh, this is equal to u square is equal to 2gh, therefore u is equal to square root of 2gh, therefore u is equal to square root of 2gh, replacing from 1 you have t is equal to square root of 2gh upon g, theek hai, ye aapka 2 ho gaya, this was when the stone is thrown up. Now what happens when the stone is coming down, when stone is coming, when stone is coming down, हमारा अभी अब स्टोन वहां पे रुक गया है, रुकने के बाद अब वो चला है वहां से, तो हमारा इनिशियल वेलोसिटी, स्टार्ट की वेलोसिटी जीरो होगी, फाइनल वेलोसिटी हमारी वी होगी, और जी हमारा अब वो नीचे आ रहा है, अब वो नीचे आ रहा है तो जी पॉजिटिव होगा, जब ऊपर जा रहा है तो जी नेगेटिव है, जब वो नीचे आ रहा है तो जी पॉजिटिव होगा, एंड एच विल बी, हाइट विल बी एच। वी अगेन टेक थर्ड इक्वेशन, बाय थर्ड इक्वेशन, थर्ड इक्वेशन है वी स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस 2gs, वी स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस 2gs, यहां पे हमारा u जीरो है तो वी स्क्वायर इज इक्वल टू 2gs, जी हमारा पॉजिटिव है इसलिए यहां पे साइन नहीं चेंज होगी, यहां पर हमारा जी नेगेटिव था इसलिए यहां पे माइनस था, देयरफॉर v is equal to square root of 2gs, v is equal to square root of 2gs, or h h h लेना है इनको यहाँ पे,
fine. Then we take the first equation by first equation kya tha, v is equal to u plus gt. v का वैल्यू v ही है, u का वैल्यू जीरो हो चुका है, g का वैल्यू बिकॉज इट इज कमिंग डाउन पॉजिटिव है तो पॉजिटिव रहेगा, प्लस gt. v है v इज इक्वल टू gt, देयरफॉर t इज इक्वल टू v अपॉन g, t इज इक्वल टू v अपॉन g. रिप्लेसिंग फ्रॉम 3, replacing or substituting from 3, t is equal to v का वैल्यू यह है square root of 2gh upon g, this will be your 4. आप देखोगे ये stone is thrown up, ये जब stone ऊपर जा रहा है तो time taken is square root of 2gh upon g, जब stone नीचे आ रहा है तो time taken is square root of 2gh upon g, same. Therefore, from 2 and 3, आपका statement होगा time taken to go up is the same as time taken to come down. Should be clear to you. Okay? Number 15, question number 4. Let the period of revolution of a planet at a distance r of a star be t. Prove that if it was at a distance of 2r from the star, its period of revolution will be root 8t. Now, यहाँ पे t और r दिया है तो जाहिर सी बात है कि हम इसको use करेंगे. Okay? So we have to give our some logic for that. According to Kepler's third law, what was the third law? जो statement आपको लिखना पड़ेगा, the square of its period of revolution, the square of its period of revolution is directly proportional to around the sun, around a star. वहाँ पे sun दिया था, आप star लिख दो. A star is directly proportional to proportional to the cube of the mean distance, to the cube of the mean distance of the planet from that star. मतलब क्या था? T square upon R cube is equal to K. मतलब क्या था? T square is equal to R cube is equal to K. Fine. This is what is given to you. Fine. Now, let new time period of revolution be t1. नया टाइम पीरियड ऑफ रेवोल्यूशन हमारा t1 हो गया, जिसकी वजह से हमारा डिस्टेंस जो है वो 2r हो गया है. डिस्टेंस जो है 2r हो गया है जो गिवन है. तो हमारा इक्वेशन क्या आएगा? According to
above log T1 square upon 2R the whole square is equal to K. According to above law, T1 square upon 2R square upon 2R cube upon 2R cube is equal to K. Fine. Therefore, from 1 and 2, this is equal to K, constant, this is equal to K. A constant diya hua hai humko, theek hai? T square upon R cube is equal to T1 square upon 2R the whole cube. That is T square upon R cube is equal to T1 square upon 8R cube. Therefore, यहाँ पे हमारा r cube कैंसल हो जाएगा, आमने सामने है t square is equal to t1 square upon 8. Therefore, t1 square is equal to 8 t square. T1 square is equal to 8 t square. Therefore, tomorrow T1 will be taking square root root of 8 T. Hence, जो तुमको प्रूफ करने का था वो आपने प्रूफ कर दिया. Hence, जो आपको प्रूफ करना था आपने प्रूफ कर दिया. Page number 15, question number 5A. An object takes 5 seconds to reach the ground from a height of 5 meter on a planet. What is the value of g? कोई एक object है यहाँ पे, उसको यहाँ से planet पे आने के लिए 5 seconds लगते हैं और time 5 seconds लगते हैं और ये distance जो दिया हुआ है वो 5 meters है. डिस्टेंस जो दिया हुआ है वो 5 मीटर है. आपको पहचानना है कि व्हाट इज द वैल्यू ऑफ जी ऑन दैट पर्टिकुलर प्लैनेट. तो हम पहले लिखते हैं कि गिवन क्या क्या है हमारे पास. गिवन हमारे पास टाइम है 5 सेकेंड्स. गिवन हमारे पास एच है या एस है, दैट इज 5 मीटर्स. और हमको फाइंड आउट करने का है जी. और एक चीज है, हमको यहां से छोड़ा गया है. तो ऑब्जेक्ट जब यहां से गिरने के पहले यहां पर स्टैटिक था, तो एक और चीज हमको दी गई है, दैट इज u इज इक्वल टू 0. मतलब हमारी इनिशियल वेलोसिटी 0 थी जब वो नीचे आ रहा था. फाइन, तो हमको फाइंड आउट करने का है h और s. h है, हमको g फाइंड आउट करने का है, हमको एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी फाइंड आउट. हम यहाँ पे इक्वेशंस में ढूंढेंगे कि हमारा इक्वेशंस कौन सा बेटर है. हमारे यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी है ही नहीं, यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी है ही नहीं. तो हमको फाइनल फर्स्ट और थर्ड इक्वेशन ऑफ इक्वेशन हमको ओमिट करना पड़ेगा. सेकंड इक्वेशन पे ध्यान देंगे तो यहाँ पे हमारा एस भी है, यहाँ पे हमारा यू भी है, यहाँ पे हमारा टी भी है और जी फाइंड आउट करने का है. तो हम ज्यादातर उससे यूज करेंगे बाय द सेकंड इक्वेशन. H is equal to ut plus half gt square. It is coming down, तो g positive होगा. जब ऊपर जा रहा है तो g negative होगा. Repeatedly telling you. H कितना दिया हुआ हमारे को? 5 meters दिया हुआ है. U का value 0 है, तो t के साथ multiply होकर 0 हो जाएगा. Plus half g. T कितना है? 5 into 5 square. Fine. This will be 5 is equal to 25 g upon 2. This will be 10 is equal to 25 g. So g is equal to 10 upon 25. आप उसको कट करके सॉल्व करोगे
तो आपको मिलेगा जी इज इक्वल टू 0.4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये यूनिट लिखना जरूरी है क्योंकि ये एक्सेलरेशन है। अब इसको सॉल्व करने का मैं आपको तरीका बता दूं, अगर मैं डिनोमिनेटर को 100 बना दूं तो मेरे को इजीली मिल जाता है 10/25 मल्टीप्लाइड बाय 4 × 4, तो ये हो गया 40/100, ये हो गया 0.4। इजीएस्ट मेथड दैट यू कैन यूज, ओके, अगर कटिंग का कंफ्यूजन हो तो फाइन। सो दिस इज योर जी इज इक्वल टू 0.4 मीटर स्क्वायर। पेज नंबर 59, क्वेश्चन नंबर 5B। द रेडियस ऑफ प्लैनेट ए इज हाफ द रेडियस ऑफ प्लैनेट बी। इफ मास ऑफ ए इज ma, व्हाट विल बी द मास ऑफ बी, सो दैट द वैल्यू ऑफ जी ऑन बी इज हाफ ऑफ दैट ऑफ इट्स वैल्यू ऑन ए। ठीक है, तो हम पहले लेट सब चीज जो गिवन है वो लिख दें। Let mass of planet A be equal to ma, mass of planet B equal to nb, radius of planet A be equal to ra, radius of planet B be equal to RB, gravitational energy, gravitational acceleration, gravitational acceleration on A be equal to G A, and on B B equal to G B. Now G का equation क्या है? G is equal to G m upon r square, where G is the universal, I am repeatedly telling you, ये G जो है universal constant है, पूरे universe में same रहेगा, and इसकी value कहाँ पे, यहाँ पे दी गए, कहीं पे लिखा था मैंने, G is equal to 6.67 meter per inch to minus 7. हमको उस वैल्यू से कोई मतलब नहीं है, फिलहाल हम सॉल्यूशन में लेते हैं जी ए। नाउ जी ए ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन ऑन मास ए, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन ऑन मास ए इज इक्वल टू जी, यूनिवर्सल कांस्टेंट ऑफ ग्रेविटेशन, एम ए अपॉन आर ए स्क्वायर, जी ए बिफोर ऑल्सो गिवन क्या है तुमको, आर ए इज इक्वल टू हाफ ऑफ आर बी, आर ए इज इक्वल टू हाफ ऑफ आर बी, दैट इज आर बी इज इक्वल टू ट्वाइस आर ए, दैट इज आर बी इज इक्वल टू ट्वाइस आर ए। ऑल्सो GB, gravitational acceleration of planet B is half of gravitational acceleration, acceleration due to gravity on A. Therefore, GA is equal to 2GB. 2GB. This is what is given to you. Now we have this G is equal to GM upon R square. Now, G is equal to G, capital G upon R square. Therefore, tumhara pehle G A is equal to, ye gravitation constant same rahega, mass of A upon radius of A the whole square. G of A is equal to gravitational constant hai, mass of A upon radius of A square, and G of B is equal to G, mass of B upon radius of B the whole square.
therefore g of a upon g of b, g of a upon g of b is equal to g ma upon ra square divided by g mb upon rb square. This will give इस डिवीजन को मल्टीप्लाई कर देंगे जी एम ए अपॉन आर ए स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय आर बी स्क्वायर अपॉन जी एम बी. आपका जी कैंसल हो गया था. ओके सो व्हाट इज लेफ्ट नाउ इज यू आर हैविंग एम ए अपॉन एम बी into RB square upon RA square. ठीक है. Now what is GA equal to? GA equal to 2GB. So what we have? GA is equal to 2GB. तो तुम्हारा 2GB upon GB is equal to mass आपको रेडियस आपको दिया हुआ है, मास आपको ढूंढना है, तो मास को एज इट इज रहने दो मल्टीप्लाइड बाय. नाउ व्हाट इज आरबी इक्वल टू? आरबी इज इक्वल टू 2RA. आरबी आरबी इज इक्वल टू 2RA. दिस इक्वल टू 2RA द होल स्क्वायर अपॉन RA स्क्वायर. फाइन. This will give your GB, GB will get cut. This will be MA upon MB multiplied by 4 RA square upon RA square. यहाँ पर RA RA cancel हो जाएगा. What will be left out? What will be left out? 2 is equal to 4 MA upon MB. Okay, this will be MA upon MB will give you 1 upon 2. Therefore, MB will be twice of MA. Therefore, mass of planet B will be twice of mass of planet A. Therefore, mass of planet B will be twice of mass of planet A. ठीक है? Page number 15, question number 5, sum number C. The mass and weight of an object on Earth are 5 kg and 49 newtons. What will be their values on Moon? Assume that the acceleration due to gravity on moon is 1/6 of the earth. Before I solve this sum, thoda sa main aapko explain kar dun what is the difference between mass and weight. Mass is a scalar quantity, weight is a vector quantity. Weight kyun hai? Gravity hai, iske liye weight hai. Weight is a type of a force which is pulling everything towards the earth. Or mass is the quantity of matter contained in the body. Mass ko aap kahin bhi lage jao. Aapko pichle kabhi lecture mein maine explain kiya tha ki weight differs according to place. Equator ke upar weight zyada hota hai. Equator ke upar acceleration due to gravity ज़्यादा होती है, poles के ऊपर acceleration due to gravity कम होती है, acceleration due to gravity आप जैसे-जैसे ऊपर जाओ कम होती है, as you go deep कम होती है, acceleration due to gravity is different on different planets. तो ये mass जो है, ये again this is a constant quantity. एक mass को आप कहीं भी लेके जाओ, आप Mars को mass पे लेके जाओ, Jupiter पे लेके जाओ, Moon पे लेके जाओ, कहीं भी लेके जाओ, mass नहीं change होने वाला है. Mass is going to remain as it is. But weight is going to change. Weight changes according to place, according to planet.
ये पहले आपको ध्यान रखना चाहिए। तो आपको इस स्टेटमेंट के हिसाब से पहले तो आपको पूछा गया था मास एंड वेट ऑफ द ऑब्जेक्ट ऑन अर्थ आर 5 केजी। मास रिस्पेक्टिवली का वर्ड नहीं यूज किया मैंने, रिस्पेक्टिवली मतलब मास 5 केजी है, वही चीज को हमने मून पे लेके गए तो उसका मास क्या होगा, उसका मास वहां भी 5 केजी होगा, उसका मास वहां भी 5 केजी होगा बट उसका वेट चेंज हो जाएगा। ठीक है, सो योर फर्स्ट विल बी सिंस मास does not changes from place to place, the mass of this particular object will be same as on moon, therefore mass will be 5 kg there. Okay, now weight kya diya tha maine, yahan pe force is equal to mass into acceleration, acceleration due to gravity ki wajah se hai, to weight is equal to mass into acceleration due to gravity. Theek hai, to tumhara on earth ऑन अर्थ वेट, वेट ऑन अर्थ दैट इज फोर्स इज इक्वल टू मास ऑन अर्थ मल्टीप्लाइड बाय एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ऑन ई। ऑल्सो व्हाट इज गिवन टू यू, एज्यूम दैट जी ऑन मून, जी ऑन मून इज इक्वल टू 1/6 ऑफ G on Earth, मतलब G on Earth is equal to 6 GM. Okay? G on Earth is equal to 6 times G on M. This is the one. And weight on Moon. Again, it is a type of force. Will be mass on Moon multiplied by acceleration due to gravity on moon. ठीक है, नाउ यहां पे आपको मालूम होना चाहिए कि मास ऑन अर्थ इज द सेम एज मास ऑन मून, जो आप पहले ऑलरेडी सॉल्व कर चुके। फाइन, तो मैं ये अगर ले लू वेट ऑन अर्थ अपॉन वेट ऑन मून इज इक्वल टू एम ई अपॉन एम ई मल्टीप्लाइड बाई जी ई अपॉन एम एम मल्टीप्लाइड बाय जीएम, ये मेरा दोनों कैंसिल हो जाएगा एंड हमारा जी क्या दिया हुआ है, 6 जीएम दिया हुआ है। वेट ऑन अर्थ अपॉन वेट ऑन मून इज इक्वल टू 6 जीएम अपॉन जीएम। वेट ऑन अर्थ कितना दिया था, 49 न्यूटन्स। यूनिट पे भी ध्यान दो, वेट के लिए केजी का टर्म यूज नहीं किया गया, वेट के लिए न्यूटन का टर्म यूज किया गया है। तो वेट इज अ टाइप ऑफ फोर्स, ओके, 49 अपॉन वेट ऑन मून इज इक्वल टू, ये कैंसिल हो गया 6, देयरफॉर वेट ऑन मून इज इक्वल टू 49 डिवाइडेड बाय 6। आप डिवाइड करोगे 6 8 जा 48 होगा, 10 आएगा, 6 1 जा 6 आएगा, 40 आएगा, 6 6 36 4 ज़्यादा इस तरफ है, यू विल हैव 8.7 न्यूटन्स। तो वेट ऑन द मून विल बी 8.17 न्यूटन्स एंड मास ऑन मून विल बी 5 केजी ओनली, बिकॉज मास डज नॉट चेंजेस फ्रॉम प्लेस टू प्लेस। ठीक है,